हेलो जी, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक टू नई न्यू व्लॉग। आई होप तो आवाज़ ठीक आ रही हो। भाई हम लोग जा रहे हैं मोटरसाइकिल काम कराने। थोड़ा काम टाइटल चेंज कराना, ट्यूनिंग करानी है, वो करवानी है। साथ हम लोग अभी थोड़े भाई यूनिवर्सिटी गए हैं और साथ हमारे शामी भाई है। बाय बाय। तो मिलते हैं आपको इंशाल्लाह वहाँ पहुँच के, क्योंकि रास्ते में मोटरसाइकिल नहीं वीडियो नहीं बनानी, बिकॉज पुलिस वाले छितर बहुत मार दे जे। तो हम मिलते हैं आपको इंशाल्लाह वहाँ पहुँच गए भाई। सर जनाब नहीं मैं बनानी है सामने लगाया दस्ती उर्दू जो आ गया स्टैंड पे लगा दे यार चीन चीन की आवाज होंदी जी इनू चीन चीन की चीन चीन की आवाज होंदी चीन चीन ये तो मुजम्मल तुम्हारी जैसी आवाजें हैं यार। ये हम आ गए हैं, इसकी ट्यूनिंग करवाते हैं ज़रा। इसने टायर चेंज करवाना है। और ये भाई है, भाई नाम भाई बेनाम भाई बेनाम यार। ये भाई को पहचान लें, जब भी यहाँ पे ट्रेनिंग करवाने हैं तो इससे ज़रूर रब्ता करें। आपकी अच्छी ट्रेनिंग करेगा आपके बाइक की। भाई मोटरसाइकिल काम करने दे दी, मोटरसाइकिल टायर चेंज हो रहा होगा, ट्यूनिंग करनी है, नमाज का टाइम हो गया है, पढ़ते हैं नमाज, उसके मिलते हैं आपके इंशाल्लाह, क्योंकि नमाज ज़रूरी है। नमाज कामयाबी की चाबी है और अल्लाह की कसम बहुत सुकून है नमाज में। तो नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि सुकून लेना तो नमाज पढ़नी है, दिली सुकून मिलता है उसमें। तो चलते हैं नमाज पढ़ते हैं और मिलते हैं आपको इंशाल्लाह नमाज पढ़ने के बाद। खुदा हाफिज़। जमात ना भाई अब नानटे की खानी हो, दुकान बंद हो रही हो।
नमाज़ पढ़ के भाई हम लोग आ गए हैं। अब हम जा रहे हैं थोड़ा पेट पूजा कर लें क्योंकि पेट पूजा ज़रूरी है। पेट पूजा करने के बाद अब मोटरसाइकिल काम हो रहा है, मोटरसाइकिल ट्यूनिंग खड़ी कर दी हमने बस। और टायर चेंज होना, टायर चेंज होने के बाद मोटरसाइकिल काम, और फिर चलते हैं घर। क्योंकि आज तो वो बिजी डे निकला है। पिछले ब्लॉग में हमने देखा है सेमिनार, और आज अब ये दूसरे सारे काम। तो खाते हैं नाटी की, उसके मिलते हैं आपसे। वो देखिए ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ में थले नट कसने वाले हैं जो भी आ भी मेरा भी कर दी। आ गया डर वो ट्यूब फट जा दे दे भाई। ये हमारा टायर आ गया, नहीं वो टायर वाह हो गया। तेरे ना दिखा लिए भैया आज तेरे हेलमेट के ऊपर से पेड़ ओ कर दे यार, बड़ी मेहरबानी कर दे यार। ये शाक नीवे होया, देखी जरा शाक नीवे लग रहे हैं इदा होया हैं। सही है फिर नीवे कर दो जे नहीं होंदे। बकवास बंद रख। 1 to 5 वाले पा दें तेन 1 to 5 वाले। क्या बात है, फिर तो 85 आ गए पहले। यार आज स्टिकर कॉलेज में क्या कमाल है। हाँ आज तेरे साथ तो यार गाइस हम लोग घर आ गए हैं, तो अभी से लॉक मोटरसाइकिल काम वगैरह करा लिया हमने, हर चीज़ करके फ्री हो गए, अब घर आए हैं। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।